जय श्री राम दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आज के इस नए वीडियो में, ये फ्रिज था LG का और इसको हम रिपेयर करने आए थे। कस्टमर का कहना था कि कूलिंग कम कर रहा है। तो कूलिंग कम करने का मतलब कि इसका जो फ़िल्टर होता है ना, ये चोक हो गया था। तो फ़िल्टर चोक हो गया था तो इसको सही करेंगे। पुराना वाला फ़िल्टर हमने निकाल दिया पहले ही। अब इसको नया वाला फ़िल्टर इसमें जोड़ के ऊपर से ऐड करके, और देखिए इसका कैपिलरी ट्यूब होता है उसको डालेंगे नीचे से और वेल्डिंग करेंगे इसको। इसमें अब कूलिंग इसका पूरा आ रहा है, बढ़िया कूलिंग कर रहा है। गैस पूरी हो चुकी है हमारी और फ्रिज बढ़िया काम कर रहा है। LG का फ्रिज है, देख सकते हैं आप, काम पूरा हुआ हमारा। और ये देखिए चौक होता है, उसके लिए आग जलाते हैं पीछे साइड से, ताकि कहीं चौक होता है तो चौक अंदर से फ्रेश हो जाता है, ऐसे आग दिखा देने से। जब दिक्कत आती है तब ऐसा करते हैं, ठीक है।